इवनिंग दोस्तों। गुड इवनिंग दोस्तों। सडन से बारिश आ गई एक्चुअली, एक्सपेक्ट नहीं किया था। हालांकि प्रेडिक्शंस थे, लेकिन इवनिंग को प्रेडिक्शंस थे। अगर बारिश कंटिन्यूसली होती है, नहीं रुकती है, तो भीग भीग के ही सेटअप करना पड़ेगा। बाद में अपने आप को सुखाने की कोशिश करेंगे कि जैसे तैसे करके। सामान गाड़ी पे है। हाँ, सामान अभी गाड़ी में है, नहीं लाए। थोड़ा बारिश रुक के तो अंदर रख देंगे। अंदर रख देंगे, क्योंकि अभी बारिश में सामान ट्रांसफ़र करने जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक सामान भी होते हैं चीज़ें, तो वो सब अगर भीग जाएंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। उनको भी थोड़ा बचा के रखना पड़ेगा। तो थोड़ी सी रुके, उसके बाद वो सब शिफ्ट करेंगे टेंट के अंदर। अभी थोड़ी सी बारिश रुकी हुई है, लेकिन फिर भी बूंदाबांदी चल रही है, देख सकते हैं। यही सही टाइम है, टार्प सेटअप कर लेंगे, नहीं तो और तेज़ बारिश आ जाएगी तो प्रॉब्लम हो जाएगा। वैसे भी रात को जो करने वाले हैं उसके लिए भी टार्प चाहिए होगा, वो टेंट के अंदर नहीं होगा। पिछली बार भी ऐसे ही हो गया था, जानते हो। हाँ भाई, इसीलिए वो काम नहीं हुआ था ना, इस बार सेटअप कर लेंगे। तो अपना टार्प शेल्टर बन के तैयार हो गया। देखिए, ये स्टार वाला टार्प हमने सेटअप किया आज। अच्छे से सेटअप हो गया लगता है। डिजाइन अच्छा दिख रहा है ना। आज तो बढ़िया दिख रहा है भाई। इधर से भी थोड़ा एक नज़र डालिए कैसा सेटअप किया। ये स्टार टाइप का डिजाइन है ना, आगे की तरफ से उठा दिया ताकि काम करने के लिए आसानी हो जाए। बारिश भी आ जाएगी तो पीछे से पानी ऐसे बहते हुए नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर हम पानी भी रिजर्व कर सकते हैं, यूज़ करने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए। बारिश की पानी को ढलान रहेगा तो पानी जमेगा भी नहीं टार्प के ऊपर। चलो भाई, कुछ गर्मा गर्मा हो जाए, नहीं तो लकड़ियाँ लेके आएंगे थोड़ा। हाँ, मैं क्या सोच रहा हूँ, लकड़ियाँ ढूंढ के ले आते हैं, उजाला रहते ही थोड़ा ये भी हो जाएगा। क्योंकि रात को अगर बारिश भी आ जाएगी तो सूखे लकड़ियाँ कुछ भी होंगे तो वो भी भीग जाएंगे, और भी तो नहीं चलेंगे। अभी तो भीग ही गए होंगे थोड़ा थोड़ा, और भी भीग जाएंगे तो बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। साथ में और कुछ भी लाए हैं, वो दिखाएंगे आपको आगे आगे। यहाँ पे ये पेड़ देख रहे हो, उसमें कुछ सूखे सूखे टहनियाँ हैं ऊपर की तरफ। उसमें से अगर टूट के कुछ गिरे होंगे नीचे तो मज़ा आ जाएगा, काम हो जाएगा अपना, है कि नहीं। हाँ भाई, यहाँ पे देखो कितने सारे छोटे मोटे गिरे हैं, ये तो काम बन जाएगा बढ़िया से अपना। हाँ। वो भी देखो सूखे टहनियाँ गिरे हैं वहाँ पे, देखो। यहाँ से ये जो सूखे टहनियाँ हैं, यहाँ से टूट के ये सब गिरे हैं, बढ़िया हो गया, अपने लिए काम बन जाएगा। बड़े बड़े भी हैं, सूखे सूखे मस्त जल जाएंगे। चलो, ये छोटा वाला लेके जाएंगे भाई। ये भी एक ले जाएंगे, बाकी छोटे छोटे ले जाएंगे। तो भैया, हाँ भाई, काफ़ी दिन हो गया ये गैस चूल्हा को इस्तेमाल किए हुए, आज इसको इस्तेमाल कर लेंगे, अच्छा रहेगा ये भी। हाँ बढ़िया तो है भाई।
टार्प लगा के आधा घंटा हुआ नहीं, ये मकड़ी कैसे जाला बांध रही है भाई। हाँ भाई, अभी शायद कैमरा में दिखा कि नहीं भैया, वहाँ ऑब्जर्व किया बिजली चमकी उस तरफ से। हाँ बीच बीच में बिजली आ रही है भाई। बहुत जोर जोर से बिजली चमक रही है, गुड़गुड़ भी कर रही है। मतलब अभी थंडर स्टॉर्म आ सकती है, कह नहीं सकते। पहले तो नॉर्मल वाली बारिश हुई थी, देखिए फिर से चमकी अभी। थंडर स्टॉर्म हो जाएगा तो थोड़ा डेंजरस रहेगा, लाइटनिंग बिजली वगैरह। चलो इतने में कॉफी भी तैयार हो गया। कॉफी लेकिन बढ़िया बनी है, बढ़िया लग रही है। तो अभी मोटा मोटा कहने को जाए तो लकड़ियों का काम भी खत्म हो गया, और साथ में और भी कुछ लाए हैं, वो भी दिखाएंगे। देखिए कितनी बड़ी बिजली गई अभी, देखा बहुत बड़ी बिजली थी। लाइटिंग तो यहाँ तक आ गई अभी। हाँ, ये थोड़ा डर लग रहा है एक्चुअली में। तो जैसे मैं कह रहा था, साथ में और भी कुछ लाए हैं, बंदोबस्त करेंगे वो सब। बारिश हो तो प्रॉब्लम नहीं, टार्प अपना सेफ्टी है, बस बिजली होने पर ही प्रॉब्लम हो सकता है। और क्योंकि लकड़ियाँ वकड़ियाँ भी कट चुके हैं, दिक्कत वाली कोई बात नहीं, वो सब काम हमने जल्दी निपटा लिया। वैसे एरिया भी खतरनाक वाला जंगल है ना। पीछे तो बड़ा सा जंगल है। जानवरों का खतरा तो जंगल में रहता ही है। बाकी आग लगा लेंगे तो वो प्रॉब्लम नहीं रहेगा, थोड़ा सा डर दूर होगा बस। तो देखिए दोस्तों, इधर चिकन भी तैयार है, और साथ में देखो भाई, आज हरी मिर्च भी डाल देंगे इसमें, थोड़ा जायका और इसका खुशबू लाने के लिए। ऐसे हो जाएगा तो हाँ हो जाएगा भाई। अभी ऊपर में निचोड़ेंगे नींबू। अभी कबाब मसाला डाल दो भाई। अपना ये लास्ट टाइम जो इस्तेमाल किया था यही डाल देता हूँ मैं। हल्दी पाउडर थोड़ा डाल दिया, अब धनिया पाउडर भी डाल दूँ क्या? हाँ धनिया पत्ता भी डाल दो। नमक भी अभी से डाल लेते हैं। हाँ डाल दो। रंग आएगा कश्मीरी लाल मिर्च से, दिखेगा भी अच्छा ना। आखिर में दही थोड़ा डाल दो। चलो तेल डालना पड़ेगा या नहीं? हाँ, थोड़ा सा तेल भी डाल लेंगे, तो इसमें से तेल निकलते हैं, थोड़ा सा डाल लेंगे बस, हो जाएगा। हो जाएगा। चिकन से ही तेल निकलेगा ना, उसका तेल। ये आग स्टार्ट करने के लिए पहले टार्प से बाहर ही लगाएंगे, नहीं तो आग के लपटे अगर ज़्यादा उठेंगे तो टार्प को आग लगने के चांसेस है ना। क्योंकि आज का जो खाना पकेगा वो फायर पिट में पकेगा। देख रहे हो अभी भी बिजली कड़क रही है जोर जोर से। अभी ना बादलों ने भी चारों तरफ से घेर लिया है, देखो एकदम डीप डार्क बादल देख रहे हो। बीच बीच में बिजली भी कड़क रही है जोर जोर से। धमाकेदार बारिश होने वाली है लगता है, जैसे कंडीशन अभी फिलहाल हो रखे हैं यहाँ पर। अभी तेज चलने लगी है। क्योंकि बारिश की वजह से लकड़ियाँ भीग गए थे ना,
नमी है लकड़ियों में, इसीलिए देखो आग भी जल्दी से पकड़ नहीं रही है। देखिए दोस्तों, कह ही रहे थे अभी बारिश फिर से स्टार्ट होगी जोर जोर से। फायर पिट को थोड़ा खिसका लिया तार के अंदर। तो ये है वो चीज दोस्तों जो मैं बोल रहा था, इसके अंदर है अंगार, कोयला लाए हैं, उसी में खाना पकाने का प्लान है आज। बाकी ये थोड़ा आग पकड़ ले। लकड़ियों के अंगार भी क्रिएट हो गए हैं यहाँ पे। अब ये कोयले भी डाल देंगे तो ये हीट से ये भी जल जाएगा, पका सकेंगे हम। ले शुरू करेंगे भाई। मैरिनेट तो हो गया काफ़ी देर से, बारिश अभी थोड़ी फिर से रुक गई है, लेकिन अभी भी थोड़ी थोड़ी बिजलियाँ हैं। लेकिन इतना भी अभी नहीं कि खाना नहीं पका सकते, भी खाना पका सकते हैं आराम से। तो एक एक करके जाली के ऊपर रख दोगे। हाँ, ऐसे ही कर देते हैं। ऐसे पीसेस भी मैंने थोड़े जानबूझकर ही बड़े बड़े लाए थे, क्योंकि जाली के ऊपर अच्छे से सेट हो पाए। नहीं तो छोटे छोटे होते तो क्या होता है, इधर नीचे तरफ मतलब गिर जाते ना। जाली में पकाने से हाँ। बड़ा बड़ा पीसेस ही चाहिए भाई। बड़ा बड़ा पीस नहीं होगा तो सूख के भी कांटा हो जाएगा, पूरा नीचे से गिर जाएगा ना। बिल्कुल। ये हवाओं को मतलब धुआं को मैं उस तरफ ढकेल रहा हूँ, हमारी तरफ ना आए। तो डालू है? हाँ डालो, रख दो। देखिए अभी नीचे से ज़्यादा गर्म से ना जले, इसलिए ये जुगाड़ थोड़ा कर लिया। थोड़ा हाइट बढ़ जाएगा, सिर्फ इसके आग के गर्मी से ही पकेंगे ये। अरे बढ़िया पक रहा है भाई, बढ़िया हो रहा है। तो वाह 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 वाह। ज़्यादा देर छोड़ देंगे तो चिपक जाएगा ना। अरे भाई ये कौन सी ला रहा है? चिकन पका नहीं, ये सियार गीदड़ वगैरह फिर से आ गए, देखो चिल्ला रहे हैं। चिकन की खुशबू सुन के चले जाते हैं वे जंगल के पास। इस तरफ से आवाज आ रही है, देखो अभी इस तरफ से, अभी इस जंगल की ओर से आवाज आ रही है। अरे ये तो पास में है भाई, अरे बाप रे, ये तो पास में थे, पूरा पास में है लगता है। अरे ये तो बहुत पास में आने लगता है।
चूल्हा पास में है लगता है। दिख रहा है क्या कुछ? किधर गया था? यही पास से चिल्ला रहे थे, इतने करीब आ गए थे देखो। चिकन की खुशबू सूंघ के बिल्कुल चले जाता है। ये चिकन की खुशबू से ही ये पास में चले आते हैं। भाई तुम थोड़ा उल्टाते रहो। कहीं जाने वाले हो क्या? हाँ मैं थोड़ा पीछे जाके आता हूँ। अच्छा, जल्दी आना है। टॉस कहाँ है भाई? टॉस पड़ेगा। आ गए थे ना। गर्मी तो ठीक ठाक है, अच्छी तरह से गर्मी आ रही है। नज़दीक आ गए थे। ये नेचुरल जंगल है ना, पीछे की तरफ और भी बड़ा जंगल है, इसीलिए ये चले आए थे पास में, चिल्ला रहे थे अभी। ओ भैया ज़्यादा दूर मत जाना है। हाँ भाई बढ़िया तेल टपक रहे हैं अभी चिकन में से। थोड़ा मैं निगरानी रख रहा हूँ भाई पीछे से। हाँ हाँ हाँ, चिकन से अभी तेल भी टपकना स्टार्ट हो गया। ये कलर देख रहे हो, तेल टपक रहे हैं। हाँ बढ़िया तो हो गया भाई। मुझे लगता है एक और गलती किया हमने, मतलब इससे सीख मिलता है ना, गलतियों से तो सीखेंगे। नेक्स्ट टाइम से ये जाली के ऊपर भी तेल मालिश कर देंगे थोड़ा, ताकि चिपकेंगे नहीं इसके ऊपर। हाँ ऐसे ही कर देते हैं भाई। ऐसा करना पड़ेगा नेक्स्ट टाइम से। कभी ऐसे खाना पकाएंगे ना, ये जाली के ऊपर तेल इसका ऊपर थोड़ा थोड़ा डाल दोगे। हाँ डाल दो, तो जल जाएंगे ना। चिकन के तेल गिरने के हो गया। और ये जो चिकन से तेल गिर रहे हैं, इससे थोड़ी थोड़ी आग के लपटे भी उठ रहे हैं ऊपर। पक गया लगता है तो। हाँ हो गया लगता है। देखो निकाल दो, बढ़िया पक गया। हो गया। चलो फिर से पास में आ रहे हैं, देखो जल्दी से निकाल दो भाई, फटाफट से टेंट के पास चले जाएंगे। देखिए दोस्तों, ये तो बढ़िया पक गए थे, इतने मस्त कलर आ गए। वो दोनों थोड़ा थोड़ा पकना बाकी था, वो हो गया क्या? ये हो गया लगता है। निकाल दो उसको भी। चलिए ये भी हो गया। और ये मिर्ची, अच्छा मिर्चियों को भी ऐसे हमने जलाया था अलग से। बिल्कुल। चलिए फिर से तो बढ़िया आग हो गया। चिकन तो हमने निकाल लिया था, अभी लास्ट आइटम बनाएंगे, वो थोड़ा इजी वाला, क्योंकि ये करते करते काफ़ी टाइम हो गया। डिफिकल्ट आइटम था इसीलिए। ये बिठा दो। हाँ रख दो, पानी डाल दो, मैं वो लेके आता हूँ बाकी सारे सामान सब। देखेंगे। तो अगला आइटम जो है 2 मिनट वाला मैगी, क्योंकि वो 3 घंटे वाले काम थे ना, जब ऐसे मुश्किल वाले काम करने पड़ते हैं तो लास्ट आइटम हमने सोचा चलो थोड़ा इजी वाला आइटम बना लेंगे तो जल्दी से खा पाएंगे। भूख भी लगी है जोर से। वैसे काफ़ी दिन हो गया था ना ये खाए हुए भी 2 मिनट वाले मैगी। हाँ काफ़ी दिन हो गए भाई ये तो। क्योंकि हम तो इसको नॉर्मली खाते नहीं, रेगुलरली अलग अलग तरीके के खाना पकाते रहते हैं, क्योंकि ये लॉन्ग प्रोसेस काम था, इसीलिए इसी से आज थोड़ा काम चला लेंगे।
डाल देते हैं। हाँ डालो भाई। तो दोस्तों देखिए ये सब तो तैयार हो गया। अभी सॉस वॉस भी थोड़ा लाए हैं, इसके साथ सॉस में ही असली मज़ा आएगा। ये चिली सॉस। चलिए दोस्तों, वहाँ पे सेफ्टी के लिए कैंप फायर जो लगाया था वो आग भी जला के रखा है हमने। रात भर उसको जलाए रखना है कि नहीं? हाँ भाई। बाकी टेबल के ऊपर बैठ के खाएंगे। अभी पहले मैगी को परस लेता हूँ। आज ग्रिल्ड चिकन कह सकते हैं, तो इसको भी टेस्ट करके देखेंगे। चलिए तुम भी लो। यहाँ से डाल देता हूँ। ठीक है, इसको ऐसे थोड़ा थोड़ा सॉस लगा के ट्राई करेंगे। मैं मैगी से ट्राई कर रहा हूँ भाई। आज मैं चिकन से ट्राई कर रहा हूँ। क्या जबरदस्त टेस्ट भाई। मैगी भी बढ़िया है भाई। मैगी अच्छा है। सही में पानी डाला था। ये भी आज एकदम परफेक्ट पका है। हमेशा जल जाता था या कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता था, पहली बार एकदम परफेक्ट। टेस्टी भी जबरदस्त टेस्टी। देखो है ना? क्या फ्लेवर निकल के आ रहा है। अभी डिनर करते करते फिर से बारिश आ गई। देखो ये बारिश रात भर चलती रहेगी लगता है भाई। अरे ये तो तेज बारिश होने लगी। खाना खाते खाते क्या जोरदार बारिश आ गई भाई। इस तरफ देखो तो। बाप रे, ये तो हेवी रेन। वो देखो पानी, हाथ धो सकते हैं वहां पे। भाई बिजलियों की आवाज सुन रहे हो? इतनी जोर जोर से बिजली कड़की, डर के मारे हम गाड़ी के अंदर दौड़ दौड़ के चले आए। टेंट का वो बाहर वाला दरवाजा बंद कर दिया, अंदर चले आए। बहुत जोर जोर से पास पास में गिर रहे हैं बिजली। अभी यहाँ से लाइटनिंग आ रहे हैं, धड़ल धड़ल करके चमक रहे हैं और जोर जोर से फट रहे हैं भाई।
बड़े बड़े थंडर स्टॉर्म लाइटनिंग के साथ ये। आज तो थंडरस्टॉर्म नहीं था भाई। वही तो, ये कैसे अचानक से थंडर स्टॉर्म कहाँ से आ गया, ये थोड़ा मुझे भी डाउट लग रहा है। और भी फटेगा क्या? फटेगा भाई, 3 बार फटा, बड़ा बड़ा सा। बहुत बड़े बड़े। तब तक हम रिकॉर्डिंग ऑन नहीं किए थे, ऑफलाइन थे, कैमरा ऑन नहीं था, और इतने बड़े बड़े बिजलियाँ गिरे, फटे, पूछिए मत भाई। फटाक से हाथ वाथ धोए, खाना वाना हालांकि ख़त्म हो गया था ऑलमोस्ट, फिर जल्दी से गाड़ी में चले आए। थोड़ी देर इंतज़ार करेंगे गाड़ी के अंदर, देखते हैं क्या होता है। ये बिजली बारिश रुकने के बाद ही बाहर जाएंगे। अभी देखिए अभी कितनी तेज़ बारिश चल रही है बाहर। भयंकर बारिश भाई, ये तो मूसलाधार बारिश हो रही है अभी। बाहर क्या जोरदार से बारिश चल रही है, बहुत ज़ोरदार बारिश चल रही है अभी, मूसलाधार देखो पूरा। देखिए दोस्तों, थोड़ी सी बिजली कम होने के बाद बाहर निकले तो देखा यहाँ पे हमारा टारपोल गिर चुका है, लेकिन बारिश अभी भी चल रही है। क्या करेंगे, सो जाएंगे? चलो, बाढ़ आ गई। देखो देखो पूरा कीचड़ कीचड़, पानी पानी चारों तरफ, इतनी तेज बारिश हो गई अभी। और आसपास तो फिलहाल कोई जानवर नहीं है, आवाज़ भी नहीं है। जितने भी जानवर थे सब दूर चले गए, और हमने भी जो खाना खाया, हड्डियाँ वगैरह सब दूर फेंक दिया है, धोना वोना करके पूरा एकदम रख दिया है। बर्तन वगैरह कुछ भी बाहर नहीं रखा है हमने। अगर बर्तन वगैरह बाहर रखेंगे तो प्रॉब्लम हो सकता था, खुशबू से और भी जानवर आने के चांसेस होते। और कैंप फायर जलाए रखने की कोशिश हमने किया, लेकिन बारिश की वजह से वो कैंप फायर भीग गया। देखा ना आपने कैसे वो पोल भी टूट गया था। तुमने तो शॉल ओढ़ लिया, मेरा भी स्लीपिंग बैग रेडी है इधर। फिलहाल तो मुझे ठंड नहीं लग रही है, गर्मी लग रही है मुझे। जब ठंड लगेगी तब देखूंगा, ओढ़ूंगा। ठीक है, तो लाइट वाइट बंद कर देंगे, सो जाएंगे। बंद कर देते हैं भाई, हम भी सोते हैं, आप भी सो जाइए रिलैक्सिंग होके। नींद आ रही है। कितना हुआ बेटा? टाइम 11 बजने को 8 मिनट बाकी है भाई। देखा, 8 बजे। देखो 10:52 दूर से दिखाई देगा या नहीं, ये देखिए 10:52। आराम लग रहा है लेकिन आज तो थोड़ी थोड़ी बूंदेबांदी हो रही है अभी। रिलैक्सिंग वाली बारिश ना। तो सो जाओ भाई। हाँ भाई। दोस्तों सो रहे थे, फिर से इतनी जोरदार बारिश आई। बिजली तो नहीं है, सोच के थोड़ा डर के बाहर देखने के लिए चले आए, क्योंकि फिर से अगर बिजली होगी तो फिर से गाड़ी में घुसना पड़ेगा ना। हाँ भाई, लेकिन शुक्र है बिजली नहीं है, सिर्फ बारिश ही है जोरदार अभी। आज रात भर चलता रहेगा। देखिए कितनी जोरदार बारिश है, पूरा तूफान जैसा बारिश है। और मुझे नहीं लगता ये बारिश आज रुकेगी रात भर।